इतना घमंड मत करना अपनी जवानी पर, क्योंकि जवानी एक हवा की तरह है, आज है कल नहीं। अक्सर मैंने देखा है जो फूल आज बहुत खूबसूरत होते हैं वो कल कचरे में पड़े होते हैं। समय किसी के चेहरे को नहीं बचाता, समय केवल चेतना को बचाता। इसलिए सुंदरता पर नहीं, अपने भीतर के प्रेम पर गर्व करो, क्योंकि शरीर तो मिट जाएगा लेकिन आत्मा जाग जाए तो वही असली जीवन है।